एक में वेट करेंगे। करे देखिए Liquid paraffin दो, liquid paraffin दो, trust है, liquid paraffin। ये डायबिटिक पेशेंट के बच्चे हैं, ये ऐसे ड्रामे करते हैं। ऑक्सीजन आने से, ऑक्सीजन चाहिए होगी। बच्चे देखने में बड़े होते हैं तो उनके अंदर कुछ होते हैं। पानी है इसके पास, देखो डाल के भी करो, इंजेक्शन है अच्छा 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 बड़े राज ठीक है ऐसे पकड़ दे नॉर्मल वन कर दो देखो ये देखो देखो बच्चा ऐसे पेड़ में बच्चे दे दो बच्चा कैसे हो? कोई दिक्कत बच्चा कैसे हो?